ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم حضرات گرامی پہلی گزارش ہے کہ تھوڑا تھوڑا آگے بڑھ لیں جتنی جگہیں خالی ہیں وہ پر ہو جائیں بیداری ہو جائے گی اور مجمع سمٹ جائے گا تھوڑی کوشش کر لیجیے تھوڑا تھوڑا سا پڑھ لیجیے اللہ جزائے خیر عطا فرمائے بکرے کی بریانی میں لوگ بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں آگے بیٹھنے کے لیے اور مجلسوں میں ہوشیار لوگ پیچھے رہتے ہیں اور جب جمعے کی نوبت آتی ہے تو بھی ہوشیار طبقہ بہت بعد میں آتا ہے سلام پھیرتے ہی بھاگ لیتا ہے خداوند قدوس صحیح تعلق جوڑنے کی صحیح طرح مجلسوں میں بیٹھنے کی اور اس کی قدر کی توفیق عطا فرمائے تھوڑی سی کوشش اور کر لیجیے جو حضرات بڑی عمر کے تھے وہ تو بات مان گئے لیکن جو اس سے کم والے ہیں وہ بھی تھوڑی سی اور کوشش کر لیجیے اور بیچ والے آپ لوگ بھی آپ موبائل لے کر نکل جاؤ یہ بچے سائڈ بچہ اٹھو تو ادھر چلے جاؤ سائڈ میں اٹھ جاؤ فوراً اٹھ جاؤ سارے بچے اٹھ کے وہاں چلے جائیں اٹھو بیٹھے جاؤ اپنے اپنے کھلونے اور موبائل لے کے وہاں پہنچ جاؤ بھیا تکبیر والے رومال سر پہ باندھ لیجیے ہاں آپ کی تکبیر ماشاء اللہ بڑی زوردار تھی آپ رومال باندھ لیجیے سر پہ بیٹا اٹھ جاؤ سر ماشاء اللہ تکبیر والے بھی ہیں پترکار بھی ہیں اچھا جی ادھر بیٹھا وہاں بیٹھا تھوڑی سی گنجائش اور کر لیجیے تھوڑی سی کوشش کر لیجیے اللہ جزائے خیر عطا فرمائے بہت صحیح وہ بولے گا کر لے گا درود پاک پڑھ لیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم یہاں حضرات علماء اکرام کی کثیر تعداد اور ہمارے کچھ رفقا اور ہمارے بائیں سائڈ تشریف فرما حضرت والا دامت برکاتہم بڑی محبت فرماتے ہیں اور ابھی حوالہ دیا کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے تعلق تھا والد صاحب کے تعلق سے کہا اور کچھ محبت میں تشریف لائے اور حضرت ناظم اجلاس صاحب نے مجھ سے فرمائش کی حکم کیا کہ کچھ نعت سنا دیجئے اب یہ طے نہیں کیا کون سی سنا دیں تو والد صاحب کے دو اشعار ہیں ابھی تو آپ حضرات نے بہت سنا ہے درود پاک پڑھ لیں سماعت فرما لیں صلی اللہ علیہ وسلم جہاں میرے سرکار کی بات ہوگی جہاں میرے سرکار کی بات ہوگی وہاں ابرے رحمت کی برسات ہوگی بے شک وہاں ابرے رحمت کی برسات ہوگی یہ محفل ہے آقا کی بیٹھو ادب سے یہاں پر فرشتوں کی بہارات ہوگی یہاں پر فرشتوں
फरिश्तों की बारात होगी। भैया बच्चों तुम समझ रहे हो सुभान अल्लाह का माने? बोलना नहीं, चुप के बैठो। जितने अदब के साथ सुनोगे उतना ही फायदा करेगा, और बेअदबी से तो वावेला में सब चला जाएगा। अब तो इसी में जाता है, मजलिसों की कदर करो। जो हजरात बाहर दूर दूर तक खड़े दिखाई देते हैं रोड के ऊपर, अगर उन तक ये आवाज़ पहुंच रही है तो उनसे भी गुजारिश है मजलिसों की कदर कर लो। नाकदरी की बुनियाद पर कई साल तक मस्जिदें बंद रही हैं, इजलास नहीं हो सके हैं, चाहत के बावजूद इकट्ठा नहीं हो सके हैं। मजलिसों की नाकदरी ना करो। जिन जिन चीज़ों की नाकदरी हुई है वो चीज़ें हाथ से गई। अल्लाह हर चीज़ की कदर की तौफीक अता फरमाए। बनी इसराइल के काबिल का जिक्र किया इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। उसने 500 बरस अल्लाह की इबादत की, एक कश्ती खरीदा, कश्ती में बैठकर के दरिया में सफर कर लिया। जहां पर टीला नजर आया वहीं को कश्ती को तोड़ के जला डाला, और उसने ये कहा कि मुझे यहाँ से कहीं जाना ही नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम तमाम लोगों को सही इबादत और सही तक्वा अख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। भैया तुम लोग तो मोबाइल रख लो जेब में, अब रख लीजिए उसमें है वही सुनिएगा बाद में, रख लीजिए। और इसको करना तो दाएं बाएं चले जाइए, सब में कीजिए। सिर्फ मोबाइल की देन है 80% तलाकें होती हैं। न जाने कितने नौजवान गाड़ी के नीचे आ गए, कितने बेचारे चलते चलते दुनिया ही चले गए। अब इसको छोड़ तो बहुत हो गया, बहुत हो गया। मोबाइल ने जो नुकसान पहुंचाया उतना नुकसान तो नासूर ने नहीं पहुंचाया। नासूर भी थोड़ा टाइम देता है, मोबाइल ने कोई टाइम ही नहीं दिया। न जाने कितने लोग दुनिया से गुनाह की हालत में यूं ही चले गए। कान में डठियां लगाए बराबर गाना सुनते चले गए, रास्ते में गाड़ी ने टक्कर मारा, घर वाले आके उठा ले गए, न जाने कितने उठाए गए। बड़ा नुकसान है भाई इससे। अरे बोलो भाई, कितने अल्लाह नजरों की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन्ना समअ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला। अल्लाह ने इरशाद फरमाया बेशक कान और आंखें और दिल इनकी इन बातों के ताल्लुक से अल्लाह क्या पूछा जाएगा। आज नजरें कितनी खता करती है, हमारी आपकी अपनी कमी है, हमारी कोई जागीर है प्रॉपर्टी है नहीं। वल्लाहु ला युहिब्बुल खाइनीन, अल्लाह खयानत करने वालों से मोहब्बत नहीं फरमाता, और आंखों की खयानतों को भी अल्लाह जानता। रात में गए बिस्तर पे गए, चादर ऊपर डाल लिया, मोबाइल में जुड़ गए, बराबर नजारा कर रहे। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अगर नजरों को गैर महरिम पर डाला है तो आंख की जिना का गुनाह पड़ेगा। सारी रात तो इसे गुनाह में गुजर जाता है, अगर ऐसे मौत आ गई तो अल्लाह के बारगाह में जानी बनकर हाजिर होंगे, जिनाकार बनकर हाजिर होंगे। अल्लाह सही तौबा की तौफीक अता फरमाए और नजरों की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए। बड़ी कीमती ही नजरें जिनको बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं। इन नजरों ने कितनों को देखा है, न जाने कितने नक्शे मौजूद हैं, कुरान की आयतें और उसकी सूरतें मौजूद हैं, न जाने कितने मकानात मौजूद हैं, कितना कुछ इस खजाने में मौजूद है। जब से पैदा हुए हैं उसके बाद से पैदाइश तक बुढ़ापे तक न जाने कितनी चीजें, मौत तक न जाने कितनी चीजें इस खजाने में महफूज है। ईमान वालों, शमय रिसालत के परवानों, नौजवानों, इन आंखों की कदर करो। अरे कलेम भैया, इन आंखों की कदर करो इससे पहले कि इसमें कुछ हो बिगाड़ हो, इनकी कदर कीजिए। तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि आंख और कान और दिल इन्ना समअ वल बसर वल फुआद, बेशक ये कान और आंखें और दिल कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला, इनके बारे में भी पूछा जाएगा और अल्लाह की अदालत में जवाब देना पड़ेगा। अल्लाह से कोई भागना चाहे ऐनल मफर, अल्लाह ने इरशाद फरमाया अल्लाह से कहीं अलग भागने का कोई ठिकाना भी नहीं है, जाना होगा अल्लाह के सामने ही। तो अल्लाह सही अमल की तौफीक अता फरमाए।
अरे बोलो भाई, दुनिया में जो नजरों की हिफाजत कर लेगा मैदान कयामत में, हिसाब व किताब के बाद जन्नत में दाखिला के बाद बार बार इरशाद बारी होगा, ए मेरे बंदो कुछ मांग लो, जन्नती जन्नत चले गए, जहन्नमी जहन्नम चले गए। अल्लाह की तरफ से बार बार तकाजा होगा, ए मेरे बंदो कुछ मांग लो कुछ मांग लो। वहां भी मोहताजगी होगी, लोग लोगों से कहेंगे क्या मांगे, आपस में बात करेंगे क्या मांगे अल्लाह से, और अल्लाह की तरफ से बार बार हुक्म होगा, तकाजा होगा कि ए बंदो तुम मांग लो। एक बात याद रखिएगा, उलमाए रब्बानीन उलमा की तादाद तो स्टेज पर है और है, खुदा उनके कुदूस इनकी कदर की तौफीक अता फरमाए। और जो मोबाइल को क्या कहते हैं भैया जी, से निकालते हैं बातें गूगल, हाँ वही वाला, उससे मसला पूछा करते कैसे क्या करेंगे, फौरन गूगल मंगाया। अब गूगल तो रोड बताएगा, सड़क बताएगा, ट्रेन बताएगा, दिन की बात गूगल नहीं बताएगा। महा बिल्कुल बेवकूफ आदमी भी उसमें अपनी बातें डालकर इधर उधर कर देता है, अब उसको कोई अच्छा आदमी होता है, वो कहेगा भाई फला चीज का मसला अब गूगल लिए बैठा है, गूगल ने हलाक कर दिया, अब तक कुछ बचाया नहीं है, बहुत तबाही तक लोग पहुंच गए, न जाने कितने मसाइल से दूर हो गए, बड़ा नुकसान पहुंचाया है। तय करो गूगल का सहारा न लेकर, उसमें बर्बाद न होकर, उलमाए रब्बानीन से राबता करके इनसे मसाइल पूछकर उस पर अमल करेंगे। अरे करेंगे बोलो भैया, गूगल का चक्कर न कीजिएगा, न जाने कितने लोग राह भटक गए। अब वो पूछते हैं क्या बताओ फलाना, टोपी लगाना सुन्नत है जरूरी है या नहीं। एक साहब मुझसे कहने लगे, तो मैंने कहा मुझे नहीं पता भैया, कहा कुछ बता दो। मैंने कहा कुरान मजीद से पूछो, अल्लाह ने इरशाद फरमाया मस्जिद, अल्लाह ने इरशाद फरमाया हर हर नमाज के लिए बेहतर लिबास में जाओ। उलमा फरमाते बेहतर लिबास में टोपी भी शामिल है, इसकी तफसीर में लिखा है उलमा ने। एक एक बात पूछते हैं क्या करें, उसका जवाब पूछते हैं गूगल से मंगाते हैं। अब गूगल को क्या पता, खुद ही बेचारा पैदल है। अरे बोलो है कि नहीं, नौजवानों इधर देखो, तबाह तो बहुत हो चुकी अब तक गूगल के सहारे, अब गूगल का सहारा न लिए उलमा भैया दाढ़ी वाले हाफिज इधर देखो उधर, बाद में देखिएगा, अभी हमको दिखाई बहुत पड़ता है। मुफ्ती सईद साहब से बात हुई, मैंने कहा बुढ़ापा का कहा कितना, मैंने कहा 93 साल में उम्र, तो कहा नहीं इतने में तो अभी तो शुरू है मामला, तो इतना न करो दिखाई बहुत पड़ता है अभी, आप दाएं बाएं देखो तो फौरन मुझे दिखाई पड़ेगा, टोकना पड़ेगा, लिहाजा पूरी तवज्जो इधर ही देखिए। तो मैं अर्ज कर रहा था लोग मसला पूछा करते, तो मैंने बताया अगर मस्जिद का मीनार न बनाया जाए तो नमाज का सवाब पूरा मिलेगा कि कट जाएगा। कहा मीनार से मस्जिद का कोई ताल्लुक नहीं, किसी मस्जिद का मीनार न बनाया जाए नमाज का पूरा सवाब मिलेगा, लेकिन मैंने कहा मीनार न बनाया जाए तो मस्जिद की पहचान तुम बता दो। कहा तब तो यार पूछना ही पड़ता है गली गली, जिस मोहल्ले में जाओगे पूछोगे यहाँ मस्जिद कहाँ बनी हुई, बिल्कुल पड़ोस में है करीब में है, तलाशते तलाशते तबीयत हरी हो जाएगी, लेकिन मस्जिद का पता रात में कौन बता देगा, अंधेरे में कौन बता देगा, बहुत सुबह कौन बता देगा। मैंने कहा मस्जिद का पता तो मीनार बताते हैं, टोपी का पता तो नमाजी का तो नमाजी कहाँ तो टोपी बताती है, और मुसलमानों का पता तो दाढ़ी बताती है, कहाँ तक आप फर्जवाजी पूछोगे। अल्लाह सही अमल, अरे बोलो भैया ज्यादा ये सब ना पूछा करो। मुझे एक शेर याद आया कि खिलाफे पयंबर का सेदा गुज़ीद के हर किस पा मंजिल नफात रसीद। अल्लाह के महबूब के तरीके के खिलाफ चाहे जितना कुछ कमाली बन जाए जमाली बन जाए चाहे जितना कुछ हो जाए, असल मंजिल मंजिले मकसूद यानी जन्नत को नहीं पहुंच पाएगा। जन्नत तक की रसाई के लिए तरीका चाहिए सरवरे कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अरे बोलो भाई, तो तय करो सहारा किसका लेना है। अरे बोलो भाई, उलमा की ज़ियारत करना सवाब, मुलाकात करना सवाब, पास में बैठोगे अल्लाह मैदाने कयामत में फरमाएगा तुमसे किसी आलिम से दोस्ती या ताल्लुक आया नहीं, अंदर जवाब देगा परवरदिगार डायरेक्ट कोई ताल्लुक नहीं था, पूछा जाएगा वास्ते से कोई ताल्लुक, किसी आलिम से किसी का ताल्लुक रहा, उस आदमी
उनमें से तुम्हारा ताल्लुक रहा हो। बंदा बोलेगा परवरदिगार ऐसे वास्ते से तो था लेकिन डायरेक्ट नहीं था, उस वास्ते की वजह से भी अल्लाह रहमत फरमाएगा, करम फरमाएगा, माफ फरमाएगा। इनसे जुड़ो ईमान वालों, दूर दूर न भागो और हर बात में मसला पूछा करो। जब शादी ब्याह की बात आया करती उलमा को दरकिनार कर दिया करते, कहते आपकी बात मस्जिदों में चलती है, पढ़ाने में चलती है, आज निकाह वाले दिन सिर्फ निकाह तक चलेगी, बाकी हमारा खुद का मामला चलेगा। अरे बोलो है कि नहीं दोस्त? अच्छा बोलो तबाही कुछ बाकी रहा अभी? तय करो समय रिसालत के परवानों, एक एक बात हम उलमा से पूछेंगे। जब निकाह की बारी आए, जब पैगाम की बात आए तो पूछो किस तरह क्या किया जाए, उलमा तुमको जवाब देंगे कि 10-5 लोग 10-12 लोग ना जी माने तो 15 चले जाओ मस्जिद में चले जाओ। मैं फतवा नहीं बयान करता, मैं सादा बयान कर रहा हूँ, मस्जिद में चले जाए, मस्जिद में असर की नमाज के बाद बेहतर है कि नमाज के बाद निकाह हो जाए। अपनी बीवी को रुखसत करके घर ले आओ, रात गुजरने के बाद कुछ लोगों को खिला दो, दावते वलीमा की सुन्नत अदा हो जाए। एक आदमी कहने लगा मौलाना सुन्नत तो ठीक है, आप कहते तो अच्छी बात है, लेकिन मैं बहुत असरदार आदमी हूँ। उसने बराबर बताया मैं बहुत असरदार आदमी हूँ। मैंने कहा कितना असर है? कहा लोग मुझे बहुत जानते हैं। तो मैंने कहा अच्छा कितना? कहा मौलाना हमारे यहाँ 7-8 ट्रकें चलती हैं और बड़ा मैं मालदार आदमी, पूरे जवार के लोग जानते हैं मैं बहुत बड़ा आदमी। उन्होंने कहा पगले हो पूरे, अब गुब्बारा तो और बड़ा दिखाई पड़ता है। जब तक गुब्बारे में हवा मौजूद है लगेगा बहुत बड़ा, बड़ा हाई फाई फूला पड़ा, कुछ दिखबे नहीं करता, बिल्कुल फूला पड़ा है। जब गुब्बारे में तिनका लग जाए, कांटा टूट जाए, कहीं सुई लग जाए तो गुब्बारा लापता हो गया, चिथड़े मिलते बाकी सब लापता है। कौन है भैया? अल्लाह की जात बाकी बाकी सब। अरे बोलो भाई कि रुस्तम और सोहराब ने अपना तम खम खूब दिखाया था, रुस्तम और सोहराब ने अपना तम खम खूब दिखाया था, बनवाई शहजाद ने जन्नत फिर भी देख न पाया था। शोहरत पर फूले ना एक ही मिनट में अल्लाह ले लेता है। न जाने कितने पैदल हो गए, सुबह के वक्त अमीर थे, शाम के वक्त फकीर हो गए, न जाने कितने। अरे बोलो भैया नहीं, अल्लाह याद रखने की तौफीक अता फरमाए। वो कहने लगा मैं बड़ा अमीर आदमी, महल्ले का मशहूर आदमी, जवार का मैं मालदार आदमी गिना जाता। दूसरे दिन पता चला उस ट्रक ने किसी बुलोरो को टक्कर मारा, 3 ऐसे ही चले गए। मुकदमा झेलते झेलते तबीयत हरी हो गई, मिला बाद में कहा मौलाना कुछ दुआ करो। मैंने कहा हाई फाई वाली शादी कर ली तुमने बारात के साथ? कहा मौलाना बस दुआ करो। मैंने कहा क्या हुआ? और कहा मैंने 7 ट्रक या 14 ट्रक हो जाए। कहा नहीं नहीं मौलाना बड़ा बिगाड़ हुआ, बड़ी तबाही आई, 3 लोग मरे हैं हमारी गाड़ी के टक्कर से, झेलते झेलते न जाने कहाँ तक नौबत आए, पूरा फटीचर दिखाई पड़ा, फटे पुराने कपड़ों में मैला कुचला जैसा कैसा। मैंने कहा याद रखो जो अल्लाह देना जानता है वही अल्लाह लेना भी। बड़ा कौन है? बड़ा हमारा अल्लाह है। अल्लाह के बाद सारी कायनात और सारे जहान में ताजदार मदीना इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस। तो हर बात किससे पूछकर भैया हर काम करेंगे? हाँ, दुनिया में पूछने की जरूरत पड़ा करती। पैदा इसके बाद अजान और इकामत का मसला हुआ करता है, एक कान में अजान दूसरी में तकबीर हुआ करती। जब एक पढ़ने के लायक हो जाए उलमा का सहारा लेना पड़ता, जब इनको पढ़ा लिखा के बड़ा कर दे, उसके बाद जरूरत पड़ती जब निकाह की बारी आती उलमा की जरूरत पड़ा करती। जब ये मर जाए इंतकाल कर जाए तो नमाज जनाजा में उलमा की जरूरत, हुफ्फाज़ कुर्रा की जरूरत पड़ा करती, और इतना ही नहीं जन्नत में जाने के बाद भी जरूरत पड़ेगी। बोलो भाई ये बात मुझे चंद मिनट में अर्ज करनी है। बाबा थोड़ा सा आगे आ जाओ अपनी चप्पल के साथ, वरना चप्पल को कहीं उठा ले जाए मौके से दिक्कत होगा। बाद लोग जुमे वाले बड़ी जल्दी सलाम फिर के चप्पल पे पहले ध्यान रखते कौन चप्पल लेके भागना है। अच्छी बात,
हर वक्त जो चप्पलें पैर में रहते हो खुद ही पैर की नाप बताती है कि फला की चप्पल लेके तभी भूल करके अच्छी वाली भाग जाते हैं और भूल में कभी खराब वाली नहीं पहन जाते। तो बाबा घबराइएगा नहीं, अपनी चप्पलों के साथ आ गया, ये पीछे वाले इसलिए बेचारे नहीं मान रहे, कहीं ऐसा ना कुछ उठा उठा ले जाए कोई। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। तो रोज़े पाक पढ़ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, अल्लाह की तरफ से तकाता होगा, हुक्म होगा ए मेरे बंदो कुछ मांग लो। अब जन्नत में क्या मांगे भैया, बात समझ रहे नहीं, दुनिया में मांगने की बारी आए, जहाँ शादी की बात आई, अब शादी वाले दिन लड़की का बाप है बेटा जो मांगना हो मांग लो। तो बहुत लोग मांगते मांगते बुलेट मांगते हैं। एक ने कहा बड़ी वाली बुलेट जो 2.5-3 लाख के, मैंने कहा लब लब हो पूरे। अबे मांगा तो लड़की के बाप से मांगा, जिसने 22 साल 20 साल परवरिश के बाद खुद नहीं खाया, बेटी को खिलाया, खुद नहीं पहना, एक एक जोड़े पे दो दो ईदें कर ली है और तुम्हारी बेटी अपनी बेटी को खिलाया पिलाया पहनाया कपड़ा और उसके बाद तुम गाड़ी मांगते हो, शर्म नहीं आई। जब इतने था तो कोई कमजोर साहब वो ले लेते, वो क्या कहते भैया जिसमें वो डालते हैं कटोरा थैला ना बड़ा वाला महिला वाला, कोई भिखारी जा रहा चुपके से मांग लो उससे थैला उसी का कटोरा मांग लो, गली गली चले जाओ कोई नहीं बोलेगा। इससे ज्यादा बुरा कौन है भैया, वो जो लड़की के बाप से मांगता है, अगर वो कह दे साहब जो मांगना हो मांग लो आज खुशी वाला दिन, तो न जाने क्या क्या मांगते हैं, ऐसे मांगने वालों पर लानत हो। क्या हो कि जो चाहे मांग खुदा से मगर खुदा के लिए, जो चाहे मांग खुदा से मगर खुदा के लिए, खुलूस दिल की जरूरत है हर दुआ के लिए, खुलूस दिल की जरूरत है हर दुआ के लिए। तो बोलो किससे मांगना भैया, पहले तोबा कर लो कि हम लड़की के बाप से पूछे, यानी ससुर साहब से कुसर साहब से कोई तकादा, और उनके भाइयों को ना गांठिएगा कि भाई साहब, बहुत लोग बहुत चकड़ होते हैं उनसे नहीं कहेंगे, बीवी के भाई से कहेंगे कि भाई साहब हम बड़ा गोल गोल कर देते, वही कम से कम कुछ मेहरबानी कर दे। गोलुआ बहुत मांगते हैं बाज लोग, बहुत चुपके से, समझे नहीं, अल्लाह की तरफ से तकाजा होगा ए मेरे बंदो कुछ मांग लो। जन्नती कहेंगे क्या चीज मांगे, हर चीज तो है, अल्लाह ने से अल्लाह ने पहले से वादा फरमाया, वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदउन। अल्लाह ने इरशाद फरमाया जो कुछ दिल में आया का वो सारा का सारा वहां मौजूद मिलेगा। आदमी को बहुत ज्यादा ख्वाहिश होती कि उसको बुढ़ापा महसूस न हो। क्या नो भैया, वहाँ इब्राहिम साहब आप भी थोड़ा आराम कर लीजिए, चलिए भाई झेलिए हमारे साथ, हम क्या बताने। अच्छा अरे बोलो भाई, आदमी को सबसे ज्यादा क्या पसंद है, है? चालाक बहुत तो बोलोगे बहुत बाद में, और होशियार बहुत हुआ। आदमी सोचेगा हमारी उम्र लगे कि बिल्कुल जवान है। एक आदमी हमारे यहाँ लखनऊ में महल्ले की मस्जिद में आता, नाम ले लेंगे दीपक हो जाएगी, उसकी उम्र 63-64 साल की हो रही, हमेशा वो काले करवाए रहता, वो क्या कहते हैं जो लगाते हैं, हाँ बिल्कुल काला। तो मैंने कहा ऐसा क्यों करते हो, तो कहा जायज है। तो मैंने पूछा कब, कहा बीवी कहे तब, मैंने कहा पूरे बौड़ा हूँ, मैं तुम्हारी उम्र 63-64 साल की है और पीछे पीछे तुम्हारी बीवी भी 55 साल और 60 के दरमियान हो गई होगी, अब कौन सी बात है, कहा इजाजत। तो मैंने कहा ये इजाजत कब्रिस्तान तक चलेगी। अल्लाह अकबर। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी मुजद्दिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं एक आदमी का इंतकाल होने लगा, उसने लोगों से बताया जब मुझे नहलाने लगो, जब मुझे कफन पहना देना, मेरी दाढ़ी में चूना कोई चीज सफेद लगा देना जिससे लगे कि ये दाढ़ी सफेद है, तो चुनांचे उसके हुक्म के मुताबिक वसीयत के मुताबिक उसकी दाढ़ी को सफेद किया गया और वो बंदा कब्र में उतारा गया। फरिश्ता या फरिश्ते ने कहा मर रबू का, जोर से कहा। बंदा बोला जवाब सख्त है, कहा क्या मतलब, कहा मुझे मामला उल्टा नजर आता, कहा तुम उल्टा नजर आता है, उधर से पूछा जाएगा मर
रब का तेरा रब कौन है, मन दीन का तेरा दीन क्या, मन नबी का तेरा नबी कौन। यहाँ तक फरमाया कि इस कब्र से रोजे अकदस तक दिखाई पड़ता है और कब्र अतहर में ताजदार मदीना इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर दिखाई पड़ेगा। अच्छे अमाल हो तो कह दो कि हमारे नबी इधर उधर टहलते रहे दाएं बाएं, इनका उनका हीरो जीरो फिरो फलाने ढकाने, आदमी भूल जाएगा, कुटाई वहीं से शुरू हो जाएगी। अल्लाह सही ताल्लुक जोड़ने की, जो सिद्क दिल से नबी का गुलाम हो जाए, जो सिद्क दिल से नबी का गुलाम हो जाए तो उस पे आतिश दोज़ख हराम हो जाए, तो उस पे आतिश दोज़ख हराम हो जाए। फरिश्ते ने जोर से पूछा मन रब का, कहा मामला उल्टा दिख रहा है। बहुत गौर से सुनिएगा जरा, एक मिनट की बात है। कहा मामला उल्टा नहीं, बिल्कुल सीधा सीधा मामला। कहा नहीं, मैंने ताजदार मदीना इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मुझ तक पहुंचाई गई कि सफेद बाल वालों पर अल्लाह को तरस आता रहम आता। किस पर भैया? हाँ, आप रंगो न बनी होगा। कहा सफेद बाल वालों पर अल्लाह को तरस आया करता, रहम आया करता। अल्लाह अजाब देना चाहता सफेद बालों की वजह से अल्लाह को रहम आता। अल्लाह को गैरत आती, मेरा बंदा बूढ़ा हो चुका, बाल पकड़ नहीं, क्या इसको अजाब। फरिश्ता कहेगा तुम्हारे बाल काले, तुम्हारे बाल सफेद वाले नहीं, ये तो चूना से सफेद किए गए। कहा मैं नहीं जानता हूँ। मन तशब्बहा बिकौमिन फहुवा मिन आका की बात पहुंची है, जो जिस कौम की मुशाबिहत अख्तियार की, जिस जैसा बनाए उसी में से उसका शुमार किया जाएगा। सफेद तो नहीं थे, सफेद किए गए। आवाज आई कि नहीं, मेरे बंदे के साथ नरमी का मामला करो, बालों को सफेद करके आया है। अब जिसको देखो वही घोटे पड़ा, वो पूछते हैं कि साहब इजाजत दी गई तो मैंने कहा कब कब, कहा बीवी कह, मैंने कहा पूरे मग्घा हो, बीवी कब कहे, जब बीवी की उम्र नहीं हो, तुम बिल्कुल उधारे हो चुके हो तब उसको काला करके, नहीं नहीं तो हमने कहा तुम्हारी आज शादी, कहने शादी को तो 35 साल हो, मैंने कहा लब लबा पूरे 35 साल गुजर गए अब तक वो तोबा या अल्लाह पूरा गांठे पड़े। मैंने कहा दोबारा इजाजत का और इजाजत, मैंने कहा जब मुजाहिद कोई राहे खुदा में जाए ताकि दुश्मन समझे भी जवान है, उस वक्त इजाजत है, जब देखो तबे तंगे घूम रहे। मैंने कहा इस पर नहीं, इस पर तो लानत पक्की है बिल्कुल। अरे बोलो भाई, तो आदमी के दिल में रहा करता कि हमेशा मेरी जवानी महसूस हो, अगर लगे कि बिल्कुल आज है बिल्कुल 30 साल का जवान। अरे बोलो है कि नहीं? लेकिन दुनिया में आदमी कितना घोटे मामला। अरे एक साहब कह रहे थे कि मैं हफ्ते में 5 बार दांव लगाता हूँ। मैंने कहा ऐसा क्यों करते हो? ताकि बिल्कुल कहा कि बिल्कुल लगे कि अभी हम नहीं समझे यार, लगे कि बिल्कुल और पूरा बंदिलार लगता है देखने। नबी की सुन्नत हो चेहरे पर, उसके महाकाला कूला आदमी हो लेकिन अल्लाह के हबीब की सुन्नत हो तो चेहरे में रौनक होती। अरे बोलो होती नहीं होती? न जाने कितने होंगे इसमें चेहरे पे रौनक हो तो बाबा बैठे पीछे उनसे पूछ लो, चेहरे पे रौनक दाढ़ी की वजह से होती। आदमी सोचता है बुढ़ापा महसूस न हो, जन्नत में तो आदमी की उम्र होगी 32 साल का जवान महसूस होगा, हमेशा इसी हाल में रहेगा, करोड़ा करोड़ साल जन्नत में रहेगा, 32 साल का ही जवान महसूस होता रहेगा, न उम्र जवानी आगे की तरफ पढ़ेगी न पीछे की तरफ, एक हद पर कायम रहेगा। ये बात सिर्फ जन्नत में मिलेगी। अब दुनिया में चाहे जितना जुगाड़ लगा, जुगाड़ लगाते लगाते उम्र 40 बरस की हो गई, घोटते घोटते उम्र 50 बरस की हो गई। एक आदमी तकरीबन 65 साल का था, वो भी घोटोतन उसकी खाल चमड़ा लटक रहा था, नाई बेचारा खींच खींच के परेशान था। तो मैंने कहा एक नाई हमारे यहाँ मुन्नू है, मैंने कहा भाई जरा रहम खाओ, चमड़ा खींच खींच के सीधा करोगे इसका? तो कहा कि यह ऐसे शौकीन आदमी रोजाना यही करवाते हैं करके बिल्कुल लगन। तो मैंने कहा तो मुंह पूरा चमोटी हुआ जा रहा। कहा ये ऐसे है नहीं समझे आप? अल्लाह अकबर। चेहरे पर झुर्रियां आई, चेहरे की रंगत बदलने लगी, खाल चमड़ा खींच गया। लेकिन अगर अल्लाह के हबीब की सुन्नत है चेहरे पर,
पर तो उसको ढके हुए है, बंद किए हुए और चेहरा बारौनक मालूम होगा। अरे बोलो होगा नहीं, इससे बहस नहीं कर रहा था। अल्लाह क्या पूछा जाएगा जन्नत में, ए मेरे बंदों कुछ मांग लो, तो जन्नती कहेंगे हम क्या चीज मांगे। अब ये खुद से नहीं सोच पाएंगे, जितना दिल में आया सारी की सारी चीजें वहां मौजूद होंगी। अल्लाह ने इरशाद फरमाया मुत्तकीन फीहा अलल अराइक ला यरौन फीहा शम्स वला ज़म्हरीरा। जन्नती मसेरी पे टेक लगा के बैठ जाएगा। सूरत दहर में अल्लाह ने इरशाद फरमाया अब जन्नती बैठा हुआ मसेरी के ऊपर सोने का कंधा हाथ में होगा और सामने इसको पेड़ दिखाई पड़ेगा, पेड़ भी वो सोने चांदी के होंगे, उनका तना सोने चांदी का, उनकी डाले सोने चांदी की, उनकी जड़े सोने चांदी की। सोने चांदी से कम की कोई बात है जन्नत में नहीं। बोलो भाई, ये सारा का सारा नजर आएगा, जन्नती देखेगा, जन्नती के दिल में आएगा मैं हूनों से इन फूलों इन फलों को नहीं तोड़वाऊंगा। सेब का पेड़ लगा हुआ और इतने कमाल, एक मिनट की बात है, हजरते उलमा इकराम की मौजूदगी में अर्ज कर दूं कि जन्नत में आदमी एक लुकमा खाएगा, कितने भैया, एक लुकमा खाएगा उसमें 70 जायके होंगे, दूसरा लुकमा खाएगा दूसरे 70 अलग के जायके, तीसरा लुकमा खाएगा तीसरे 70 अलग के जायके, हर हर लुकमे में 70 अलग अलग के मुख्तलिफ जायके मौजूद होंगे। जन्नत तो वो है शमय रिसालत के परवानों, अल्लाह उसकी तैयारी की और उसका यकीन करने की तौफीक अता फरमाए। बाद लोग कहते क्या किसी ने देखा है, कितना देख पाते हम तो, कितनी दिखाई पड़ती है बात चीजें, कितनी आंखें काम करती हैं, 300 मीटर तो देख नहीं पाते, मोबाइल देखते देखते तो 200 मीटर तक देखना मुश्किल हो रहा, दूभर हो रहा, वहां तक कोई देख लेगा। जन्नत तो देखा है ताजदार मदीना मामूल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूल एक शेर है मौला इब्राहिम साहब के, उम्मत को रोज़े महशर, उम्मत को रोज़े महशर, इनाम जो मिलेगा, उम्मत को रोज़े महशर, इनाम जो मिलेगा, मेराज में वो सब कुछ, मेराज में वो सब कुछ सरकार देख आए, मेराज में वो सब कुछ। अभी कुछ देखने वाकिरा भैया, कितना देख पाते हो जैसे हमको तो दूर अंदेशी नहीं दिखाई पड़े, क्या बताएं भाई, ये सारा का सारा मौजूद होगा। और जन्नत के बाग के बीचों बीच में नहरें जारी हैं, क्या चीज भैया, नहरें जारी हैं, कौसर और तस्नीम की नहरें, बेहतरीन नहरें जारी, जिसमें दूध की नहर अलग हो जाएगी, शहद की भी नहर है, दूध और शहद की और शराबन तहूरा की नहर है। अल्लाह इस नापाक दुनिया से बचा ले, जन्नत में जब कोई शराबन तहूरा पिएगा उसका जहन दिलो दिमाग खुल जाएगा, रोशन हो जाएगा, जब यहाँ छोड़ोगे तब वहां मिलेगा, जब यहाँ छूटेगी ये नापाक चीज तब वहाँ पाक चीज मिलेगी। अल्लाह हम तमाम ईमान वालों को तैयारी की तौफीक अता फरमाए। जन्नत के चारों तरफ, उस नहर के चारों तरफ बच्चे फैले हुए होंगे, जैसे कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया लुलुम मंसूरा, जैसे सफेद मोतियां बिखेर दी जाए, सफेद मोतियों को जब बिखेरा जाए छोड़ दिया जाए बड़ा खुशनुमा मंजर होता है, ये सारी चीजें वहां मौजूद होंगी। जन्नती मसेरी पर टेक लगाए हुए बैठा हुआ मुस्तकीन फीहा अलल अराइक, टेक लगा के बैठा हुआ, सोने का डंडा हाथ में होगा। अब जन्नती के दिल में आएगा ना तो हम डंडा ही से फल को तोड़ेंगे, ना इस फल को गिलमान से तोड़वाएंगे, और ना ही हूरों का सहारा लेंगे तोड़ने के लिए, बहुत लंबा लंबा भी होगा, उसकी डालें झुकी होंगी। अल्लाह ने इरशाद फरमाया जिसकी टहनियां जिसकी डालें लचकी हुई होंगी, चाहो तो हाथ से तोड़ लो, जितना चाहो उतना करीब आ जाए। जन्नती सोचेगा ना मैं अपने डंडे से तोड़ूंगा, ना डंडा फेंक कर तोड़ूंगा, ना हूरों से तोड़वाऊंगा, ना गिलमान से, 80-80 हजार गिलमान अल्लाह ता फरमाएगा, जो
और अल्लाह ने इरशाद फरमाया लुलुम मंसूरा, जैसे सफेद मोतिया हो बिखेर दी जाए कितना खुशनुमा मंजर होगा। जन्नती के घर नहीं, ना मैं हूरों से तोड़वाऊंगा, ना बेईमान से, ना अपने हाथ से तोड़ूंगा। और अल्लाह ने पहले से वादा कर रखा है वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदउन, जो तुम्हारे जी में आए सब वहां मौजूद मिलेगा। एक मिनट की बात हजरा मौजूद से ताल्लुक रखती है। अल्लाह हमारी माँ बहनों को समझ अता फरमाए। कपड़ों की बड़ी भूखी रहती हैं, कोई आदमी 50,000 रुपया जेब में ना करके मार्केट ले जाए, बाजार ले जाए और इनसे कह दे जो चाहो जितना चाहो कपड़ा तुम्हारे लिए खरीद कर दे दूंगा, तो 50,000 अलग से रख के ले जाओ, कपड़ा पैसा घटवाई करेगा। अरे बोलो भाई, कोई कहे कि मैंने सब कुछ पूरा कर दिया उसकी मर्जी और मंशा के मुताबिक, समझ जा पूरा झूठा आदमी है। और कहीं सर्राफे दुकान पे चले जाओ जहां जेवरात बिकते हुए सोने चांदी के, तो समझ जाओ कि घरों बेचो तभी पूरा। अगर कोई 2 किलो का थैला टंगवा दे तो मतलब थैला पकड़े लेते चलो हमारे हाथ में दूसरा सामान, तो कहते बहुत वजन है, बड़ा बोझल वैसे सामान बड़ा वजन है। और अगर 5 किलो का सोने का जेवर गले में डाल दो तो बड़ा हल्का लगेगा। बहुत पक्की होती है जेवर की बड़ी, कपड़ों की और जेवरात की बड़ी शौकीन होती हैं। अल्लाह हमारी माँ बहनों पे रहम फरमाए। दुनिया में ज्यादा ख्वाहिश ना करो, साल में ज्यादा से ज्यादा 2 जोड़े लिया करो, हैसियत कम है तो 1 ही जोड़ा लिया करो, ज्यादा जोड़े ओड़े मत लिया करो, ज्यादा जोड़े ना लिया करो, अल्लाह वहां जोड़ा अदा फरमाएगा। जोड़ा कहाँ मिलेगा भैया? अरे बोलो जरा, जोड़ा हमारी माँ बहनों को वहां मिलेगा। 1 जोड़ा पहनेगी उसमें 70 डिजाइनें मौजूद होंगी, उसी के ऊपर दूसरा जोड़ा पहनेगी उसमें 70 डिजाइनें मौजूद होंगी, उस दूसरे जोड़े पर तीसरा जोड़ा पहनेगी उसमें 70 डिजाइनें मौजूद होंगी, और उस तीसरे पर चौथा जोड़ा पहन लेंगी 70 अलग अलग की डिजाइनें मौजूद होंगी। फरमाया कि 70 जोड़े तला ऊपर नीचे ऊपर पहनने के बावजूद भी रगों से दौड़ता हुआ ऊपर से नजर आएगा, अल्लाह ऐसा जोड़ा अता फरमाएगा। अल्लाह हमारी माँ बहनों को दुनिया में फजूल खर्ची से बचने की तौफीक अता फरमाए। जब शादी ब्याह में जाया करती कपड़ों का मुकाबला किया करती, तो जब बैठती तो कपड़े का घपला जरूर होगा, जेवर तो कान खुला ही खुला रहेगा ताकि कानों वाला सब, ताकि जेवर कानों गले वाला सब दिखाए। तौबा है अल्लाह, अल्लाह सही समझ अता फरमाए। और कपड़ों का मुकाबला हुआ करता, इसीलिए हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी मुजद्दिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं महफिलों में जाने से रोको वरना इनमें दिखावे की आदत होती है, बाद में झेलो क्या, 1 दिन की शादी 1 महीना की लड़ाई पक्की है। जब शादी में भेज दोगे कहा देखेंगे उनका जोड़ा इतना कीमती, फलाने इतना जेवर पहन के आए, धमाकी इतना जेवर पहन के आए, समझ जाओ 1 महीने की लड़ाई बिल्कुल, कम से कम मुंह फुलवा मामला तो चलवा ही करेगा। तो कह रहे जरा सा चाय देना, चाय चाय के लायक हो तुम, जेवर उठाना है जो मांगो उसमें लफड़ा लफड़ा दिखाई पड़ेगा। इसीलिए हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह मुजद्दिद जी बड़े तजर्बे कार थे, हजरत ने मना फरमाया। इनकी आदत हुआ करती कपड़ा ले जाएंगे दिखाने की आदत हुआ करती, याद रखो कपड़ा तन ढकने के लिए होता है, रिया और दिखावे के लिए नहीं होता। अगर कोई किबर और बड़ाई का कपड़ा पहनेगा उसे आग का कपड़ा पहनना पड़ेगा। अल्लाह तवाज़ो इनके सारी अता फरमाए, दिखावे से बचने की तौफीक अता फरमाए। तो माँ बहने याद रखें, दुनिया में कम से कम पर काम चला लें, सिर्फ तकरीर की आदत नहीं, जो ऐसे फेंके रहो जो चाहो अपना मामला वैसे रहे, नहीं। मैंने घर में बताया अल्लाह का फजल और उसका एहसान है कि नए 2 ही जोड़े दिखाई पड़ेंगे और पुराने धुराने कभी नया जोड़ा हर साल हर महीने की आदत नहीं है, अल्लाह का बड़ा एहसान है। और मैंने कहा कि तो कहने इसका तो हिसाब देना पड़ेगा, खुद ही तैयार नहीं। मैंने पूछा बनवा लो ना, कहने ने इसमें रिया ज्यादा दिखावा है, नए जोड़े के लिए तरह सिर्फ साल में 1 या 2 जोड़े बस, उससे ज्यादा नहीं। और कभी कभी ऐसा 2-2 ईदें गुजर गई, मैंने पूछा कपड़े वही, तो कहा क्या होना दिखाना, आपको आपको जब पसंद है हमें नए जोड़े क्या करो। लिमा तकुलू नमाला तकुलून,
अल्लाह अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कहें भी अमल भी करें तो माँ बहनों से गुजारिश है वहां ऐसे जोड़े दिए जाएंगे, एक जोड़ा, दूसरा जोड़ा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवा, तला पर जोड़ा पहनती ही चली जाएंगी। और जो जोड़े पहने हुए पलट पलट के धुल धुल के वही नहीं, अल्लाह क्या रोजाना नियमतें नई नई दी जाएंगी, कभी घटवाई नहीं करेगा वहां, वहां घटेगा नहीं। अरे बोलो भाई, वहां घटेगा नहीं, अल्लाह उसका यकीन नसीब फरमाए। तो अर्ज कर रहा था कहां जाएगा, ए मेरे बंदों कुछ मांग लो। बंदे कहेंगे सब कुछ, तुम क्या चीज मांगे अल्लाह से। मां शफीर साहब टाइमो देखते रहिएगा मेरा साथ। नहीं है नहीं, 12:30 होने में 4 मिनट का हूँ, 40 मिनट बोल डाली भाई, जरा सा तवज्जो सुनिए, ज्यादा टाइम है ना, थोड़ी देर में बहुत थक चुका हूँ और बूढ़ा भी हो रहा हूँ, लेकिन हम ना माने मां सही साहब मुद्दे मां शफीर साहब को मैं नहीं खेले ना, हम नहीं खेले। अरे ये